welcome to JD Clips. Please enjoy the short versions of our famous videos and keep learning. And don't forget to subscribe. अगर हम ये कहें कि करीब करीब 1-1.25 साल पहले जो एक कवायद हुई थी कि भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी के विकल्प के तौर पर इस देश में एक गठबंधन खड़ा किया जाए, जिसका नाम भी बहुत सोच समझ करके और मैं तो कहूँगा कि साजिशन इंडिया गढ़ा गया, कि लोग जो हैं इस देश के वो कम से कम इंडिया नाम देख करके तो इसके अगेंस्ट वोटिंग नहीं करेंगे और शायद ये दांव चल जाए। पर शांतनु जी, चला नहीं दांव। देखिए, जिस दिन नाम आया था इंडी अलायंस या इंडिया अलायंस, लगा तो हमको भी ये अच्छी मार्केटिंग ट्रिक है और जब आप उसके विरुद्ध जाएंगे तो आप इंडिया के भारत के अगेंस्ट लगेंगे। लेकिन मेरे ख्याल से उन्होंने खुद ही उसको शुरू से ही तोड़ के रखा। वो इंडिया अलायंस कभी बन ही नहीं पाया। हमने देखा बंगाल में ममता जी ने हमको ठेंगा दिखाया, लेफ्ट पार्टीज़ ने केरला में हर सीट पे राहुल गांधी के अगेंस्ट भी कैंडिडेट दिया, दिल्ली में साथ में लड़ती है आम आदमी पार्टी लेकिन पंजाब में नहीं लड़ती। तो वो इंडिया अलायंस पेपर में तो रहा, लेकिन साथ में नहीं आ पाया। बल्कि मज़े की बात हुई, हम लोग नोएडा में रहते हैं, दिल्ली में जब रामलीला मैदान में केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल पहुंची तो बड़ा अजीब दृश्य था। वो दृश्य इसलिए अजीब था, 10 साल पहले केजरीवाल के हाथ में बहुत सारे कागज़ हुआ करते थे। अब उन कागज़ों में क्या लिखा था किसी को नहीं पता। वो कुछ कागज़ लिख देते हैं, ईडी ने मुझे दिया है, इंटेलिजेंस ने मुझे दिया, लिख के देख लो, मैंने लिख के दे दिया है। तो वो कागज़ हिला हिला के बोलते थे कि मैं सोनिया को जेल भेजूंगा, मैं लालू को जेल भेजूंगा, मैं मुलायम को जेल भेजूंगा। अब लालू का लड़का, सोनिया का लड़का, मुलायम का लड़का सब मिल के कह रहे थे केजरीवाल को जेल से बाहर निकालो। तो उसमें इंडिया अलायंस कहाँ था, नहीं था, वो नहीं रहा। लेकिन जहाँ तक 2029 की बात है, हम लोग राजनीति में कहते हैं ओमकार जी कि 1 वीक इज़ अ लॉन्ग टाइम, तो 5 साल तो इज़ अ जिलियन ईयर लेटर। तो क्या होगा पता नहीं, लेकिन अगर जैसा भाव ने कहा वो मनोरंजक गुदगुदी वाला विषय है तो थोड़ा मनोरंजन हो ही जाए। मेरे ख्याल से उसका फ्रेमवर्क सेट कर सकते हैं, क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं जिसके फ्रेम पे हम बात कर सकते हैं। पहली बात, जैसे आपने सुबह बल्कि ठीक बात करी, मैं भी बड़ा नोटिस करता हूँ, नरेंद्र मोदी की उम्र की चर्चा कभी आपने किसी डिबेट में, विरोधी भी नहीं कहता कि अरे वो तो बुढ़ा आदमी है, वो चर्चा का टॉपिक ही नहीं रहा है कभी। जैसे आपने कहा वो हवाई जहाज में चढ़ते हैं, तो हम आप भी शायद ऐसी तेजी से हवाई जहाज की सीढ़ियों पे चढ़ना बिना स्लिप हुए, आपने जो बाइडन के वीडियो देखेंगे वो कईयों बार स्लिप होते हैं हवाई जहाज की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए। तो वो व्यक्ति 74 साल का है, लेकिन उसमें 74 साल ना तो मस्तिष्क से, दिमाग से, वाणी से, सोचने से, चलने फिरने से, हाव भाव से, कहीं से वो 74 साल का व्यक्ति लगता नहीं है। तो एक तो जब भी पोस्ट मोदी एरा आएगा तब कौन प्राइम मिनिस्टर हो सकता है, ये मेरे ख्याल से एक सार्थक चर्चा हो सकती है। वो पोस्ट मोदी एरा 5 साल में आएगा, 10 साल में आएगा, 8 साल में आएगा, या नरेंद्र मोदी सो मोटो या सेल्फ वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लेंगे एक समय पे, तब एक चर्चा सार्थक हो सकती है। कुछ लोग चाहते हैं कि वो प्रधानमंत्री बने, उसमें राहुल गांधी एक नाम है, उनकी लॉन्चिंग रिलॉन्चिंग होती रहती है। मैं उत्तर प्रदेश से आता हूँ, आपने देखा होगा अभी अखिलेश जी का जन्मदिन था, तो उनके कार्यकर्ताओं से ऐसे पोस्टर लगवाए गए, भावी प्रधानमंत्री अखिलेश यादव जी को प्रधानमंत्री को जन्मदिन की बधाई। और वो अपना जो बैटल ग्राउंड है, उनका बैटल ग्राउंड क्या है, उत्तर प्रदेश, उसको छोड़ के लोकसभा की सीट, मेरे लिए बड़ी अचरज की बात है कि भाई उनकी और योगी जी की डिबेट डेली हमारे यहाँ वायरल होती थी और उसमें कई बार एडवांटेज अखिलेश भी होती थी। लेकिन वो उस बैटल ग्राउंड को छोड़ के इतनी बड़ी मंडी में क्या कर लेंगे, उनका कभी एक स्टेटमेंट आएगा, 2 स्टेटमेंट आएगा, कौन देखेगा। वो अवधेश कुमार को लिए बस हंसते रहते हैं पूरे पार्लियामेंट में, उनके ट्रॉफी मिल गई है वो अयोध्या की सीट, और वो वहाँ पे कर क्या पाएंगे। और वो उनके प्रधानमंत्री के सपने भी हैं। अभी कांग्रेस को ठेंगा दिखाई दिया उन्होंने, जो बाईपोल की 10 सीटें हैं। तो एक वो लड़ाई है कि छत्रप किसका रहेगा, कि वो ममता का छत्रप है कि अखिलेश का छत्रप है। आजकल उनके प्रवक्ता कहते हैं हम तो सबसे बड़ी पार्टी है कांग्रेस के बाद, उनका लाइन ही वही है। तो उस घालमेल के बीच में केजरीवाल की पार्टी कहती है भावी प्रधानमंत्री हैं। लेकिन अगर भाजपा के खेमे में आते हैं तो नरेंद्र मोदी ने एक अच्छी चीज़ करी कि बैटरी ऑफ लीडर्स तैयार कर दी है, कि हमारे पास ऑप्शन है। देखिए 2009 में ये भी ऐसी चर्चा हुई होगी कि अगला प्रधानमंत्री कौन, हम 2024 में ऐसी बात कर रहे हैं। तो लेकिन 2009 में भाजपा के लिए कहते वो अपोजिशन में थे, वो इनकम्बेंट नहीं थे। और उस समय नरेंद्र मोदी का 9 में कम से कम 100 नाम नहीं आता था, वो 11-12 होते हुए आने लगा। और नरेंद्र मोदी के लिए, जैसे मैंने पहली डिबेट में भी कहा, कोई बड़ा वो थाली में सजा के नहीं था। हमें सबको पता है अडवाणी जी का कैंप था, लॉबी थी, उसके कुछ लोग थे वो नहीं चाहते थे। लेकिन इस बात को अगर जो भाजपा समर्थक भी है उसको एक विवाद की तरह देखने की जरूरत नहीं। आपको एक पार्टी में स्पेस मिल रहा है कि भाई जो व्यक्ति कल कार्यक्रम के, बहुत सारे फोटो हैं जहाँ पे राजनाथ जी बैठे हैं, जेटली जी बैठे हैं, और इधर से कुछ
कार्यक्रम का समन्वय कर रहे हैं नरेंद्र मोदी, वो व्यक्ति अगर देखता है, पूरा संघ समाज देखता है कि अगर वो व्यक्ति काबिल है, उसके नाम पे वोट मिल सकता है, उसका एक गुजरात मॉडल है और वो जनता में लोकप्रिय है, तो वो आगे आ गया। और ऐसी स्पेस, जैसे मैंने सुबह भी कहा, ऐसी स्पेस अखिलेश यादव तो नहीं देंगे किसी को, अपने कार्यकर्ता को, ना उमर अब्दुल्ला देंगे, ना अरविंद केजरीवाल देंगे, ना शरद पवार देंगे, परिवार को छोड़ के। तो ये स्पेस अगर है और ये लड़ाई है तो अच्छी बात है। अगर ये लड़ाई बहुत ज़्यादा गंदी बार पब्लिक में नहीं होती है, तो एक जो 60 साल के कम के लीडर है, ऐसे कई एक लीडर, बैटरी ऑफ लीडर तैयार कर दिए। 60 साल से कम क्यों कह रहा हूँ, कम से कम 10-15 साल की राजनीति उनकी बची है, उसमें अमित भाई शाह भी हैं। और उनके 3-4 कंपोनेंट अगर मान ले, कंपोनेंट क्या है कि भाई उन्होंने प्रदेश की राजनीति करी है, नेशनल राजनीति करी है, जनता में लोकप्रिय है, सरकार चलानी आती है और पार्टी चलानी आती है। अगर ये 4-5 पैरामीटर ले, इसमें अमित भाई शाह बड़ा नाम, जनता में लोकप्रिय हैं, प्रदेश की राजनीति, और अभी 60 साल से कम के हैं। योगी आदित्यनाथ बहुत बड़ा नाम है, 19 साल पार्लियामेंट में रह के 7 साल इतने बड़े प्रदेश के मुख्यमंत्री, जो अगर देश होता तो 5वीं बड़ी जनसंख्या है उसकी, लोकप्रिय मुख्यमंत्री है। मणिपुर से लेकर कर्नाटक आते, जहाँ उनकी भाषा भी नहीं समझ में आती है, वहाँ उनकी रैली में लाखों लोग इकट्ठे होते हैं। और जहाँ भाजपा का चुनाव बिगड़ता है, वहाँ योगी आदित्यनाथ को भेजा जाता है। अगर मैं चुनाव कैंडिडेट लड़ रहा हूँ तो मैं नरेंद्र मोदी को मांगूंगा अपने प्रचार के लिए, नहीं मिलेंगे तो पहली बार योगी आदित्यनाथ को मांगूंगा। तो उतनी पॉपुलैरिटी है। ऐसे ही नाम देवेंद्र फडणवीस का आ सकता है, हेमंत बिस्वा शर्मा का आ सकता है, स्मृति ईरानी का आ सकता है, थोड़े समय और जाएंगे तो अन्नामलाई का आ सकता है। तो बैटरी ऑफ लीडर्स क्षेत्र में तैयार हो गए, तो ये अच्छी बात है। आपके पास हर 5 साल 10 साल के लिए लीडर रेडी है, वो एक अच्छी बात है। और जब तक भाजपा ये मेरिट की राजनीति करती रहेगी, काबिलियत की राजनीति करती रहेगी, मेरे ख्याल से उनको स्वतः लीडर मिलते रहेंगे। छोटा सा कंफ्यूजन हो सकता है कभी, जब 29 आएगा तो छोटी सी एक वॉर होगी, इसकी किचन कैबिनेट इससे लड़ेगी, लेकिन उसमें एक स्वतः जो लीडर होगा वो इमर्ज हो जाएगा, ऐसा मेरा मानना है।